जाने पहचाने अजनबी, देखो यहाँ पे विरोधाभास अलंकार है। जाने पहचाने अजनबी चेहरों की भीड़ में अकेला खड़ा मैं, मेरा अकेलापन और ये जवाहर सागर एक त्रिकोण पर बैठे प्रस्थान करते हैं अपनी अनंत यात्रा पर प्रभात से रात्रि तक। मेरा जहाँ पर वहाँ पे जो मकान था, पास में नदी थी, एक मंदिर था, मेरा जो मकान था वहाँ जवाहर सागर डैम के अंदर, आसपास खूब सारे आमों के पेड़ थे उसके अंदर, और वहाँ मैं अकेला रहता था। तो ये उसकी पृष्ठभूमि है। तो प्रभात से रात्रि तक, तो प्रभात कैसा महसूस करता हूँ? प्रभात दिवाकर के करों में आबद्ध लाज की गुलाल से वे रक्तिम कपोलों पर नाचती, प्रकाश के शुभ्र वस्त्रों में लिपटी, वातायन से चुपके से मेरे कक्ष में प्रवेश कर मेरे बंद द्रगों को छूकर जगाती उषा मुझे भली नहीं लगती है। लगता है मानो रक्तपान से वे रक्तिम अधरों से मुस्काती किसी पिशाचिनी ने स्वप्न लोक में उड़ते मेरे कल्पना पक्षी के पर निर्ममता से नोचकर उसे स्वप्न के नर्म कोमल बिछावन से खींचकर यथार्थ के कठोर कंटकाकीर्ण धरातल पर पटक दिया हो। मैं पुनः उड़कर जाना चाहता हूँ वहाँ जहाँ तुम्हारा चंदन सा शीतल स्पर्श मुझे खींच लाता है निद्रा देवी की गोद से, एक ऐसे यथार्थ में जो स्वप्न से भी अधिक सुंदर है। दोपहर क्रुद्ध दिनकर की अग्निपात करती दृष्टि से बचने को सघन आम्र कुंजों से घिरे प्रासाद के शून्य कक्ष में जीर्ण शीर्ण शैया पर लेटा, छत पर पंखे की घूमती पंखुड़ियों को निहारता, कुछ खोजता कुछ खोया सा मैं जाना चाहता हूँ वहाँ जहाँ तुम्हारे गेसों के घने मेघों की शीतल छाया में दो घड़ी विश्राम कर सके। संध्या दिन भर की थकान से घर आए प्रीतम आदित्य, आदित्य का मतलब सूर्योदय, दिन भर की थकान से घर आए प्रीतम आदित्य के आगमन से सिंदूरी हुई, पक्षियों के कलरव की पायल छनकाती, अपनी सहेली रजनी, रजनी यानी रात्रि, उसकी प्रतीक्षा करती संध्या। मंदिर के शंख ध्वनि और मंदिर की शंख ध्वनि और घंटियों में तुम्हारे कंठ स्वर का भ्रम पैदा करने की असफल चेष्टा करता मेरा सदा का प्रिय साथी अकेलापन। और मैं बहुत दूर, मैं देखना चाहता हूँ दूर पर्वत के शिखर पर नीरव वातावरण में छुपते हुए सुर्ख सूरज को अपनी प्रिय संध्या के अंक में, और लगता है मैं भी खो जाऊँ अपनी प्रिय संध्या के अंक में, संध्या की रूप माधुरी का पान करते, धड़कनों का मोहक संगीत सुनते, श्वासों के सुगंध में एहसास को महसूस करते। रजनी सितारों जड़ी काली चुनरी ओढ़े, सुरमई काजल डाले, सखी संध्या को विदा कर दबे पांव किसी अभिसारिका सी आती रजनी बड़ी भयावह लगती है। तुम्हारे जाने से दूर हुई निष्ठुर निद्रा बहुत बुलाने पर भी पास नहीं आती है, पास रहती है तो बस मेरी सदा की वफादार सहचरी मेरी याद जो अहर्निश मेरे सीने से चिपटी विरहाग्नि से दग्ध हृदय पर चंदन सा शीतल लेप कर क्षणिक शांति पहुंचाती है। ऐसे में बेचैन कदम ले जाते हैं सरिता के तट पर, निहारने लगता हूँ गहन तम में शामिल जल को, देखता हूँ तरणी पर झुके हुए लंबे वृक्षों को, सुनता हूँ सरित पल्लवों की सरसराहट को। भाग जाना चाहता हूँ ऐसे में वहाँ जहाँ तुम्हारे सम्मुख सानिध्य में मादक मधुवन में पानी की कलकल ध्वनि में सुन सकूँ तुम सी कोकिल कंठी किन्नरी कामनी कंचन वर्णी कोमलांगी के कोकिल कंठी स्वर का मधुर संगीत, पानी की लहराती इठलाती गहरों में देख सकूं अपने प्रेमी तट की बहाव में समा जाने की व्याकुलता, और देख सकूं तरणी पर झुके वृक्षों का उसे अपनी सुदीर्घ टहनियों से अपने अंक में समेटने की असफल चेष्टा करना। अचानक जागता हूँ, सम्मोहन से रह जाता है सिर्फ मैं, मेरा अकेलापन और ये जवाहर सागर। निहारते से गहन तम में आंखें फाड़े एक दूसरे को मौन वार्तालाप करते, कालचक्र के पहियों से बंधे और निकल पड़ते पुनः अपनी अनंत यात्रा पर प्रभात से रात्रि तक, अनंत दिशा में गुमनाम लक्ष्य की ओर।